Monday to Friday. बैक टू बैक क्लासेस लाइव फ्रॉम स्टूडियो। आज ही सब्सक्राइब करें वाईफाई स्टडी चैनल को। गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू वाईफाई स्टडी चेंजिंग द वे ऑफ लर्निंग। मैं संदीप कुमार शुक्ला स्वागत करता हूं आपका इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल वाईफाई स्टडी पे। नाउ वाईफाई स्टडी हैज बिकम द पार्ट ऑफ अनअकैडमी। आज है 16 जुलाई 2019। डेली करंट अफेयर कैप्सूल की क्लास है। सुबह के बज चुके हैं 5। जल्दी से सारे के सारे दोस्तों को बता दीजिए कि 5 बजे वाली क्लास स्टार्ट हो गई। जल्दी से उठो, चाय पीना है तो चाय पी लो, नहीं तो बिस्तर में ही क्लास देख लो, क्योंकि ज्ञान कैसे भी आए अर्जित कर लेना चाहिए। 2 शब्द होते हैं, एक होता इनो, ENO। इनो का टैगलाइन है क्या, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, काम शुरू सिर्फ 6 सेकंड में, इनो। और एक होता है ईगो, पूरी जिंदगी खत्म सिर्फ 6 सेकंड में। अगर आपने इनो पी लिया तो आपका पेट साफ हो जाता है, ऐसा बोलते हैं, मैंने पिया नहीं कभी। और ईगो के बारे में बोलते हैं कि अगर आपने ईगो किया तो 6 सेकंड में पूरी जिंदगी खत्म हो सकती है आपकी। इस कारण से कभी ईगो नहीं करना अपने को। संकल्प लीजिए, घमंड कभी नहीं करना है। लाख ऊंचाइयां पा लीजिए, बन जाइए अरबपति करोड़पति, बन जाइए IAS ऑफिसर, मंत्री बन जाइए। अगर आप में ईगो है तो फिर आप किसी काम के नहीं है। और अगर आप 2 रुपए भी कमाते हैं, आप रोजी रोटी बस कमाते हैं, आप रिक्शा चलाते हैं, आप चपरासी हैं, क्लर्क हैं, लेकिन अगर आपके अंदर ईगो नहीं है तो आपसे बढ़कर दुनिया में कोई नहीं है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। ये देखिए, सबसे पहले आएगा क्वेश्चन ऑफ द डे। मैंने कल क्वेश्चन दिया था आप लोगों को कि राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के साथ साझेदारी में निम्न में से किस ऐप ने स्किल्स फॉर ऑल एक इन ऐप लॉन्च किया है। तो इन पार्टनरशिप विथ नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन विच ऑफ द फॉलोइंग ऐप हैज लॉन्च्ड एन इन ऐप कैंपेन स्किल्स फॉर ऑल। आंसर क्या हो जाएगा इसका, टिकटॉक। क्लियर। हर साल 15 जुलाई को युवा कौशल विकास और क्षमताओं को बढ़ावा देने के लिए विश्व युवा कौशल दिवस को चिन्हित किया जाता है। आपको मालूम है, टिकटॉक और नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ने इन ऐप अभियान स्किल्स फॉर ऑल को लॉन्च करके इस साल को दिन मनाने के लिए सहयोग किया है। क्लियर है। हिंदी इंग्लिश दोनों लिखिए, दोनों पढ़ूंगा तो बेवजह टाइम वेस्ट होगा, हिंदी पढ़ दूंगा ज्यादा बेस्ट है, ठीक है ना। चलिए, एक और इंपॉर्टेंट चीज, जो मेरी रात को कल डेली 12 बजे क्लास होती है, जो 12 बजे रात को मेरा डेली वीडियो आता है 12 AM में, वो क्लास देखना मत भूलिएगा। आपको मालूम है, क्योंकि उस क्लास में नॉन स्टॉप चीजें बता रहा हूं, अच्छे से आपको चीजें टॉपिक कराता हूं, क्वेश्चन ऑफ द डे कराता हूं। जो बच्चे क्लास को देखते होंगे उनको मालूम होगा कि ये क्लास कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हर एग्जाम के लिए, चाहे रेलवे हो, चाहे SSC हो, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, जहां पर GK आता है, वो बच्चा रात को 12 बजे वाली क्लास देख सकता है। और कल एक और वीडियो मैंने किया था 12:30 बजे, 12:30 में वर्ल्ड कप 2019, जो वर्ल्ड कप हुआ है 2019 वाला, ये देख लीजिएगा, दोनों वीडियो देख लीजिएगा जाके। एक 12 बजे था, करीब 20-22 मिनट का वीडियो था, और एक था आपका 12:30 बजे वर्ल्ड कप 2019 से रिलेटेड सारी की सारी बातें, क्योंकि एग्जाम में पूछेगा, वर्ल्ड कप से क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। क्लियर। चलिए तो स्टार्ट करते हैं क्लास को। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में। क्वेश्चन क्या बोलता है कि फ्रेंच राष्ट्रीय दिवस बेस्टिल दिवस हर साल कब मनाया जाता है, 12 जुलाई को। क्लियर। 12 जुलाई, 13 जुलाई, 14 जुलाई और आपका 15 जुलाई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, 14 जुलाई सही आंसर है। ठीक है, 14 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। डन। एक्सप्लेनेशन देखिएगा कि द फ्रेंच नेशनल डे नॉन एज जुलाई 14 एंड फ्रांस बेस्टाइल डे अब्रॉड इज सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन 14 जुलाई। ठीक है, जो बच्चे मेरी 12 बजे की क्लास देखते होंगे, वहां पर मैं जब डे ऑफ द डे कराता हूं, वहां पर मैंने बताया था कि 14 जुलाई को और क्या क्या चीजें होती हैं, तो वहां पर डे ऑफ द डे भी कराता हूं, आप देख सकते हैं क्लास को। ठीक है ना। चलिए, दिस ईयर सेलिब्रेट्स द 230th एनिवर्सरी ऑफ द स्टॉर्मिंग ऑफ द बेस्टाइल प्रिजन इन पेरिस ऑन 14 जुलाई 1789। क्लियर। चलिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य महिला स्टार्टअप शिखर सम्मेलन 2019 की मेजबानी करेगा। तमिलनाडु, केरल, झारखंड और आपका बिहार। आंसर क्या हो जाएगा इसका, केरल। क्लियर। जो केरल है वो आपका इसकी मेजबानी करेगा। द केरला स्टार्टअप मिशन इज होस्टिंग द वुमेन स्टार्टअप समिट ऑन अगस्त 1। ठीक है, शिखर सम्मेलन कोच्चि के इंटीग्रेटेड स्टार्टअप कॉम्प्लेक्स में भारतीय उद्योग परिसंघ है ना, इसका इंडियन कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है ना, CII द्वारा भारतीय महिला नेटवर्क के सहयोग से आयोजित किया जाएगा। इसका थीम देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, थीम से क्वेश्चन हमेशा पूछता है। डेवलपिंग एन इंक्लूसिव एंटरप्रेन्योरशिप इकोसिस्टम, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे, निम्नलिखित में से कौन शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों में शीर्ष स्थान पे है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका,
चंडीगढ़। जो चंडीगढ़ है वो आपका एजुकेशन में सबसे बेस्ट कर रहा है इस टाइम पे, ठीक है ना। तो एक्सप्लेनेशन देखिएगा कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय मतलब HRD मिनिस्ट्री ने ग्रेडिंग इंडेक्स 2017-18 के अनुसार चंडीगढ़ को शिक्षा के क्षेत्र में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया है। प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स जो है आपका 17-18 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश सबसे कम प्रदर्शन करने वाला राज्य है और जो कि 36 नंबर पे है। कौन सा? अरुणाचल प्रदेश। क्लियर है? इंडेक्स का क्या नाम है? इंडेक्स का नाम है आपका परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स। पूछ सकता है आपसे, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सा जल संरक्षण सुनिश्चित करने वाला पहला राज्य बना है? विच ऑफ द फॉलोइंग हैज बिकम द फर्स्ट स्टेट टू इंश्योर वाटर कंजर्वेशन? आंसर इज मेघालय। एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि मेघालय बिकेम द फर्स्ट स्टेट इन इंडिया टू इंश्योर द कंजर्वेशन ऑफ वाटर एंड हैव ओन वाटर पॉलिसी फॉलोइंग अ नॉट गिवन बाय द स्टेट कैबिनेट। मेघालय भारत में पानी के संरक्षण सुनिश्चित करने वाला पहला राज्य बन गया है और इसकी राज्य मंत्रिमंडल द्वारा दिए गए प्रस्ताव के अनुसार जल नीति है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अमेरिकी सॉफ्टवेयर कंपनी रेड हैट का अधिग्रहण किया है? गूगल, फेसबुक, IBM और माइक्रोसॉफ्ट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? IBM। जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइएगा IBM का फुल फॉर्म क्या होता है। एक्सप्लेनेशन देखिएगा इसका कि चलिए बताने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी लिखा हुआ है। इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कॉर्पोरेशन हैज क्लोज्ड इट्स $34 बिलियन एक्विजिशन ऑफ सॉफ्टवेयर कंपनी रेड हैट इन फाउंडेड इन 1993। रेड हैट स्पेशलाइजेस इन लाइनेक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा था इस बार CHSL में कि जो LINUX होता है क्या होता है? वायरस, एंटीवायरस, ऑपरेटिंग सिस्टम और एक और ऑप्शन था। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2019 जीता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या? ऑप्शन है आपका सेबेस्टियन वेटेल, नेक्स्ट आपका पियरे गैसली, मैक्स वेस्टपेन और लुइस हैमिल्टन। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? लुइस हैमिल्टन, ठीक है। एक्सप्लेनेशन देखिएगा कि लुइस हैमिल्टन मेड अ थ्रिलिंग विक्ट्री इन द सिल्वरस्टोन सर्किट टू विन हिज 6th ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स, हिज 7th विक्ट्री इन 10 रेसेस इन 2019। लुइस हैमिल्टन ने सिल्वरस्टोन सर्किट में अपनी 6ठी ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स जीतने के लिए रोमांचक जीत हासिल की। यह 2019 में 10 दौड़ में उनकी 7वीं जीत रही है। क्लियर है? इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुके हैं। लुइस हैमिल्टन क्या करते हैं? तो याद रहेगा, लुइस हैमिल्टन ये गेम खेलते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे, निम्नलिखित में से किसे ICC क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट के रूप में नामित किया गया है? मार्टिन गुप्टिल, केन विलियमसन, ट्रेट बोल्ट और बेन स्टोक्स। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा आपका केन विलियमसन। क्लियर है? प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसको? केन विलियमसन को, ठीक है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं इसका कि इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हरा करके अपना पहला ICC वर्ल्ड कप क्रिकेट ट्रॉफी हासिल कर लिया है। मैंने फिर से बोला है कि रात को 12 बजे मेरी जो क्लास होती है डेली, ये डेली क्लास होती है, मंडे से लेकर के संडे तक होती है, रात को होती है। जैसे ये वीडियो देखोगे, इस वीडियो के ठीक नीचे वाला वीडियो दिखाई दे रहा होगा आपको। अच्छा सपोर्ट मिलता है, 50,000 कम से कम व्यूज रहते हैं डेली उसके। तो बच्चों को सपोर्ट मिल रहा है क्योंकि बच्चों को काम का है, वो क्लास एग्जाम में आ रहा है। तो वो वीडियो 12 बजे डेली देखना है। और कल मैंने एक और वीडियो किया था 12:30 में, मतलब इस क्लास के ठीक बाद एक वीडियो किया था। वहां पर वर्ल्ड कप से रिलेटेड सारी बातें बता दी थी, क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है। और ध्यान रखना, वर्ल्ड कप से क्वेश्चन आएगा ही आएगा एग्जाम में, इशू क्लियर ना। तो आप जाकर देख लीजिएगा वो वाला वीडियो। तो इसमें क्या है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हरा करके अपनी पहला ICC वर्ल्ड कप क्रिकेट ट्रॉफी हासिल की है, जिसका फैसला लंदन में एक नाटकीय सुपर ओवर के माध्यम से किया गया। आपको मालूम है सुपर ओवर हुआ था 1-1 ओवर का। न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन को बल्ले और प्रेरणादायक नेतृत्व के साथ शानदार वापसी के लिए प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने इस्तांबुल में यासर डोगु इंटरनेशनल में 53 kg में स्वर्ण पदक जीता है? विनेश फोगाट, बबीता कुमारी, दिव्या काकरान और गीता फोगाट। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? विनेश फोगाट। आपको मालूम है जो फोगाट सिस्टर हैं उनमें से एक सिस्टर, ये देखिएगा इनकी फोटो है विनेश फोगाट जी की। 4 बहनें हैं, गीता फोगाट, गीता, बबीता, संगीता और ऋतु। और ये जो विनेश है चाचा की बेटी है, चाचा ताऊ की बेटी है, ठीक है ना। चलिए, तो इंडियन रेसलर विनेश फोगाट हैज वन गोल्ड इन द 53 kg कैटेगरी एट यासर डोगु इंटरनेशनल इन इस्तांबुल। इंपॉर्टेंट है, ये देखेगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में है, ठीक है, ठीक है। तो ये सर हटा दीजिएगा सब कुछ, ये क्वेश्चन ऑफ द डे रहेगा।
ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन में, इसको आराम से पढ़ लीजिए और इसका आंसर दीजिएगा। हिंदी वाले बच्चे इसको पढ़ लीजिए, इंग्लिश वाले बच्चे इसको पढ़ लीजिएगा और आराम से पढ़ के आंसर देना, ठीक है। मैं फिर से बोलता हूं कि अच्छे से मेहनत करते चलिए, चिंता नहीं करनी है। जो बच्चा ईमानदारी से मेहनत कर रहा है, डेली हम रूबरू होते हैं बच्चों से, वो चाहे प्लस वाली क्लासेस हो या कि यूट्यूब वाली क्लासेस हो, डेली कम से कम 50-100 बच्चों से डेली बात होती है। सबका एक कंसर्न रहता है, सर मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। मैं फिर से बोलता हूँ, ईमानदारी से अगर मेहनत करोगे तो सिलेक्शन जरूर होगा। मैं भी जब पढ़ता था, अभी भी पढ़ता हूँ, अभी IAS की तैयारी कर रहा हूँ, तो लाजमी साथ है उसका डर लगा रहता है कि होगा कि नहीं होगा। लेकिन मैं 1 साल पहले की अगर बात करूँ तो मैं फूड इंस्पेक्टर वाली तैयारी कर रहा था, 2-3 महीने वाली उस टाइम था, पीरियड था, उस टाइम तैयारी की थी मैंने, उससे मेरा सिलेक्शन हुआ था। लेकिन उसके पीछे मैंने 3-4 साल जो मेहनत की थी उसका पूरा रिजल्ट था। मेहनत करते चलोगे, मेहनत बेकार नहीं जाएगी, व्यर्थ नहीं जाएगी, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा जिंदगी में। चिंता मत कीजिएगा, बस ईमानदारी से पढ़ते चलिए। जब आप रात को सोने के लिए जाते हैं बिस्तर में, तो दिल में हाथ रखिए कि क्या मैंने आज अच्छे से पढ़ाई की। अगर दिल ने बोला कि हाँ तूने ईमानदारी से पढ़ाई की, बस हो गया, मतलब आपकी पढ़ाई सब कुछ सही चले। क्लियर। बाकी ये वाली क्लास 5 बजे वाली क्लास है, आप लोगों के लिए जितनी बन पड़ता है, रात की 12 बजे वाली क्लास में बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश कर रहा हूँ, दे भी रहा हूँ। CHSL में नॉन स्टॉप क्वेश्चंस वहाँ से आए हैं, रेलवे का एग्जाम जब होगा उसमें भी वहाँ से क्वेश्चंस आएंगे। तो ये वाली क्लास देखिए, रात को 12 बजे वाली क्लास होती है, वो वाली देखिए। कल मैंने वर्ल्ड कप का वीडियो किया था 12:30 में, अगर रात को वीडियो कर रहे हैं तो लाजमी सी बात है आपके लिए इतना सपोर्ट होगा तो ही कर रहे हैं। वीडियोस देखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए और कुछ नहीं, बस यही जिंदगी है। और कल से आपको भुवनेश्वर कंटिन्यू कर लेंगे, ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आपको 3-4 दिन का जो भी समय रहा आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू, लव यू ऑल।